आदित्यपुर रेलवे यार्ड में आयरन ओर से लोड एक मालगाड़ी बेपटरी हो गई। घटना में इंजन समेत 4 वैगन पटरी से उतर गए। दुर्घटना आदित्यपुर रेलवे स्टेशन से कुछ दूरी पर रेलवे ओवरब्रिज के पास हुई। सूचना मिलते ही स्टेशन में दुर्घटना सूचना हूटर बजाया गया, जिसके बाद आनन फानन में रिलीफ ट्रेन आदित्यपुर रवाना कर दी गई। वहीं लगभग 10 घंटे की मशक्कत के बाद क्रेन की सहायता से इंजन और बोगियों को पटरी पर लाया जा सका। पंजाब केसरी टीवी के लिए जमशेदपुर से इंद्रजीत सिंह की रिपोर्ट।